Assalamu alaikum and welcome to this video. In this video, I will show you my final year project, which is bus application. So in this project, I have created three applications. The first one is student applications for the student of the university. The second application is driver application who update the location of the bus. And the last one is admin application who manages both student and driver. So let's start. First, I will show you student application. So this is supply screen and this is start screen. This is front gate of my university. So let's start. So this is the login screen. I click on login button. So this is the dashboard. This is the events of my university. Okay, and when I, this is a recycler view, and in this recycler view I show the events of my university. This is dynamic. And when I click on some event, this is the, this page is appear, okay, and student will comment on these events like, this event and send these faces as well. This is some description about the event and this is the title, this is a picture. And this is bus stop details. So here you can see all the stops where the bus go and pick the students. The next, this is the contacts of the university. Okay, when I click on it, here is some college university numbers and this is the email for of the university and this is the some details about fee. Bus fee, bus card fee, transport fund and all that. So when I click on this number, you can see this type of layout, okay, and you can call from this easily. Is call ke liye balance na kaafi hai, lekin fitamand hone ki bil. So this is so you can call from this easily. And if you click on the email, you can see this type of choose options and you can select Gmail and easily send an email to the university. So this is the dashboard, okay, and you can see this type of floating button. I will describe you later. This is the profile of the student. Student can change picture. And student can change password. Okay, now this is chat application, okay, and here you can see one, that's mean ke kisi ne jo hai message send kiya hai. To yahan pe jab hum click karenge to ye dekhen, this is the chat application, okay. You can change background.
and you can send message. Okay, this is the update from the driver application. Okay, whenever the bus is going to start, an alert come in the student application. Okay, now let's play game. So this is the points for all, and box touches with these three, then game is over. Okay, let's play. तो यहाँ पर जो है कुछ रिमेनिंग ऑप्शंस हैं. सबसे पहले जो है मैप की ऑप्शन है, तो यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी में जितनी भी बसेस होंगी वो यहाँ पर होंगी, और यहाँ से स्टूडेंट जो है उन पर क्लिक करके इजीली बस की लोकेशन जो है देख सकता है. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर स्टूडेंट किसी भी टाइप की कंप्लेंट है वो कर सकता है, जो कि एडमिन को जाएगी और वो यहाँ पर व्यू करेगा. और उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप में स्टूडेंट अपना जो वाउचर है, चालान फॉर्म होता है, वो यहाँ पर यहाँ से व्यू करके डाउनलोड कर सकते हैं. तो अब जो है हर स्टूडेंट अपना चालान फॉर्म खुद ही से यहाँ से डाउनलोड करेगा, और उसके बाद उसको प्रिंट आउट करवाएगा, और उसके बाद जो है फीस सबमिट करवा कर जो उसकी स्लिप है वो जो एडमिन को देनी होती है वो देगा. तो यहाँ से देखिए आप इजिली जो है इसका PDF निकाल सकते हैं. तो यहाँ पर जो है डिफॉल्ट .pdf के नाम से जो है ये सेफ हो जाएगा. तो ये था हमारा स्टूडेंट का जो एप्लीकेशन है उसका कुछ काम था जो मैंने आपके साथ शेयर किया है. इसलिए देखिए आपको अगर कोई गाइड चाहिए हो तो आप जो है मुझसे कॉन्टेक्ट कर सके. तो यहाँ पर देखिए जब कोई न्यू चैट आती है तो यहाँ पर वो बैज आइकन आ जाता है, अदरवाइज ये इस तरह का जो है लेआउट है. अब यहाँ पर जो है एक फ्लोटिंग आइकन, आपको बेल आइकन तो नजर आ रहा है, जैसे आपको समझ आ तो गई होगी कि यहाँ पे किसी टाइप की नोटिफिकेशन आएंगी. तो जी हाँ, यहाँ पर जो है फिलहाल कोई डाटा शो नहीं हो रहा. तो यहाँ पर आपके पास जो है एडमिन किसी भी स्टूडेंट को अलग से भी कोई मैसेज सेंड कर सकता है, या फिर वो तमाम स्टूडेंट को भी मैसेज सेंड कर सकता है. तो यहाँ पर हर स्टूडेंट का अपना मैसेज आएगा जो कि एडमिन ने उसको सेंड किया हुआ होगा. तो अभी मैं यहाँ पर जब सेंड करूंगी तो फिर मैं आपको शो करवाऊंगी. तो ये थी स्टूडेंट की एप्लीकेशन. तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ एडमिन की एप्लीकेशन. अच्छा, यहाँ पर इस टाइम आपको यहाँ पर नजर आ रहा है कॉन्ग्रेचुलेशन, यू इन्फॉर्मेशन इज वेरीफाई, और ये फिलहाल पूरा जो स्टेटस है स्टूडेंट का नजर आ रहा है. यहाँ पर एक बहुत ही जबरदस्त सिनेरियो जो है मैंने रखा है, वो क्या है कि जैसे ही स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करता है, ठीक है, तो उसके लिए जो है आपको वैलिड फोन नंबर और ईमेल चाहिए जिस पर वेरिफिकेशन वो कोड जाता है और वेरिफिकेशन ईमेल पर लिंक जाता है. तो इस टाइम मेरे पास है नहीं, तो मैं आपको वरना वो करके दिखाती रजिस्ट्रेशन, क्योंकि मैंने अपने ऑलरेडी जितने भी नंबर और ईमेल है वो यूज किए हुए हैं. तो सबसे पहले जैसे ही स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करता है तो उसके बाद एडमिन को जो है जाती है नोटिफिकेशन के एक न्यू स्टूडेंट जो है रजिस्टर हुआ है एप्लीकेशन में. यहां से जो है मैं आपको दिखाती हूँ. तो ये देखिए, ये रिकॉर्ड्स हैं जहाँ पे स्टूडेंट के तमाम रिकॉर्ड्स आपके पास मौजूद हैं. तो जैसे ही वो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करता है तो यहाँ पर रिक्वेस्ट वाले सेक्शन में उसका जो है नाम और उसका सारा जो है डाटा आता है. एडमिन जो है उस डाटा को ओपन करता है और सारे डाटा रीड करता है. तो अगर उसके डाटा में कोई मिस्टेक, मतलब उसे सारा कुछ वैलिड दिया है, तो उसको एक्सेप्ट करेगा और वो इस वाले सेक्शन में
आ जाता है, लेकिन अगर जो है उसका जो डाटा है उसमें कोई मिस्टेक है तो एडमिन उसको डिनाई कर देगा। तो जैसे ही वो उसको डिनाई करेगा तो ये जो डिनाई वाला सेक्शन है यहाँ पर जो है उसका सारा इंफॉर्मेशन आ जाती है, और साथ ही जो है जो ये स्टूडेंट की एप्लीकेशन है यहाँ पर जो ये स्टेटस चल रहा है यहाँ पर वो लिखा आ जाता है कि आपकी जो है इसमें डाटा में कुछ प्रॉब्लम है, अपने प्रोफाइल में जाकर जो है इंफॉर्मेशन को आप अपनी ठीक कर लें। तो जिस टाइम स्टूडेंट फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करता है तो उस टाइम जो इसका ये सारा जहाँ पर मेन काम है ये जो बटन है ये ब्लॉक होता है, वो उसको ओपन नहीं कर सकता। तो वो प्रोफाइल पर जाता है और उस टाइम इसकी जो ऑप्शंस है यहाँ पर जो अपडेट की वहां पर सब कुछ आ रहा होता है, इसका नाम ई मतलब जो भी इसका डाटा है जो कि चेंज हो सकता है CNS, ये सारी ऑप्शंस आ रही होती हैं। और यहाँ पर साथ ही एक बटन भी जो है आ जाता है, ठीक है। तो यूजर जो है स्टूडेंट जो है वो अपना डाटा ठीक करके उस बटन पर क्लिक करता है तो साथ ही एडमिन को अलर्ट चला जाता है कि इस बच्चे ने जो है डाटा अपना ठीक कर लिया है, तो आप जो है इसको चेक कर ले। फिर से एडमिन क्या करता है उसको ओपन करता है, डिनाई वाले सेक्शन में जो है यहाँ पर एक बेल आइकन सा आ जाता है तो वो उसको ओपन करता है, सारा डाटा रीड करता है, अगर तो ठीक है तो ओके कर देगा तो वो यहाँ पर रजिस्टर वाले सेक्शन में आ जाएगा। अदरवाइज इस बार क्या होगा, डिनाई जब करेगा तो उसके पास एक डायलॉग बॉक्स आएगा एडमिन के पास, तो एडमिन उस पर लिख के देगा कि फलां तुम्हारा जो है CNIC में मिस्टेक है, ये तुम्हारी फलां जो है चीज में मिस्टेक है तो जाकर उसको ठीक कर लो। तो इस बार जो है ये जो स्टूडेंट का डैशबोर्ड है यहाँ पर जो है वो स्टेटस पूरा जो एडमिन ने लिख कर खुद से मैसेज किया होगा सेंड, वो यहाँ पर आएगा कि तुम्हारा जो है CNIC में प्रॉब्लम है, तुम्हारा जहां पर भी प्रॉब्लम है वो ठीक कर लो। तो इस बार स्टूडेंट फिर से अपनी प्रोफाइल में जाएगा, अपने डाटा को जो है रीड करेगा और उसके बाद ठीक करके उस बटन पर क्लिक कर देगा। तो जैसे ही एडमिन उसका डाटा देखेगा इस बार सारा डाटा, अगर वो ठीक है तो उसको एक्सेप्ट कर लेगा। तो जैसे ही वो उसको एक्सेप्ट करेगा तो यहाँ से जो है उसका वो जो बटन है वो भी चला जाएगा, और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जैसे ही वो एक्सेप्ट होता है तो उसके बाद एडमिन उसको सिर्फ चेंज पासवर्ड की फैसिलिटी ही देगा, बाकी सब चीजों की फैसिलिटी नहीं देगा। क्योंकि एक बार डाटा वेरीफाई करने के बाद दोबारा हम यूजर को ऑप्शन नहीं दे सकते कि वो अपने डाटा में फिर से कुछ गड़बड़ करे। तो ये सिनेरियो कुछ इस तरह का है। तो अब चलते हैं एडमिन एप्लीकेशन की तरफ, ठीक है। तो ये था सारा सेक्शन। तो अभी आपको मैंने बताया है कि अगर जो है बाद में किसी टाइम स्टूडेंट को अपना कोई CNIC या कोई चीज चेंज करवानी पड़ती है तो वो क्या होगा, वो एडमिन के पास जाएगा और उसको बोलेगा कि जो है उसको हमने जो है सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पर देखिए ब्लॉक किया हुआ है। इस ब्लॉक का यही मतलब है कि अब जो स्टूडेंट अपनी एप्लीकेशन से पासवर्ड को चेंज ही कर सकता है, तो ये ब्लॉक जो है हमने यहाँ से एडमिन ने किया हुआ है। तो जैसे ही एडमिन उसको अनब्लॉक करता है, चलते हैं और उसको मैं अनब्लॉक अपने आप को आपको यहाँ से करके दिखाती हूँ। तो ये आई थिंक है, हाँ जी, तो इसको मैंने अभी कर दिया है, लॉन्ग क्लिक पे होगा ये। तो अभी से जैसे ये अनब्लॉक होगा तो ये डिनाई वाले सेक्शन में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से स्क्रीन सारी इंफॉर्मेशन आती है। अब ये डिनाई में आएगा, ठीक है। तो अब जो है यहाँ पर हम चलते हैं स्टूडेंट एप्लीकेशन की तरफ और यहाँ पर देखें कुछ एडमिन ने इस टाइप का स्टेटस जिसको दिया था, और इस टाइम जब मैं इसको ओपन करूंगी तो ये देखिए यहाँ पर एक बटन आ जाएगा और साथ ही यहाँ पर इस तरह से तमाम इंफॉर्मेशन अब इस पर आ रही है, ठीक है। तो यहाँ से यूजर जो है किसी भी टाइप का वो कर ले अपडेट करेगा और यहाँ से इस बटन पर क्लिक कर देगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेगा हम इसको बैक करते हैं और एडमिन की ऐप पर आ जाते हैं। तो इस तरह से ये बैज आइकन आएगा जहां जिसका मतलब है कि स्टूडेंट ने जो है अपडेट कर ली है, ठीक है। अब ये इसको जाएगा, अगर इस बार इसको ये क्रॉस करेगा तो ये देखिए इस तरह से डायलॉग बॉक्स आएगा, यहाँ पर हम लिख देखते हैं चेक योर ईमेल और इसको सेंड कर देते हैं। तो इस बार जो है यहाँ पर देखिए ये स्प्लैश स्क्रीन ऐसे देखिए तो ये देखिए लिखा आ रहा है चेक योर ईमेल। तो कुछ इस तरह का जो है ऑथेंटिकेशन ताकि यूजर का डाटा सही से वेरीफाई हो जाए
का हमने सिनेरियो बनाया है, इस बार मैं इसको एक्सेप्ट कर देती हूँ, ठीक है। तो अब देखिए आप यहाँ पर लिखा आ रहा है, और साथ ही साथ ये देखिए आप कि इसका बटन गायब हो गया है, और अब जो है स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, नथिंग एल्स। तो ये था कुछ हमारे पास रिकॉर्ड्स को वेरीफाई करने का और जो है काम। उसके बाद सबसे पहले चलते हैं चालान फॉर्म में। जैसे कि हर मंथ आपके पास चालान फॉर्म में कुछ चीजें अपडेट होती हैं, जैसे कि डेट है, ड्यू डेट है। अगर हम कुछ ऐसी चीजें हैं, और उसके बाद अगर आप फी इंफॉर्मेशन यहाँ से एडमिन दे रहा है, अगर आप चेंज करना चाहें, जैसे कि हर मंथ चेंज नहीं होती, लेकिन जब भी एडमिन चेंज इनमें से कुछ भी करना चाहे कर सकता है, और यहाँ से इसको सबमिट कर देगा, ठीक है। उसके बाद जो है एक जो यहाँ पर मजे की चीज है वो क्या है कि ड्यू डेट आपके पास है अगर सपोज 1 है, तो जैसे ही की जो एप्लीकेशन है उसमें ड्यू डेट से नेक्स्ट डेट आएगी, तो उसका चालान फॉर्म जो है ब्लॉक हो जाएगा। मीन्स के वो अपने टाइम के अंदर ही अंदर अपने चालान फॉर्म को जो है पीडीएफ में जो है ले लेगा, डाउनलोड कर लेगा, अदरवाइज जैसे ही इसकी ड्यू डेट फिनिश होगी तो वो वहां पे चालान फॉर्म ब्लॉक हो जाएगा और उसके बाद वो नहीं कर सकता। नेक्स्ट स्टेप में आती है नोटिफिकेशंस। तो मैंने आपको बताया था कि एडमिन किसी भी टाइप की नोटिफिकेशन अपने स्टूडेंट्स को सेंड कर सकता है। तो अब यहाँ से मैं जैसे कि चालान फॉर्म जैसे ही एडमिन ने उसकी डेट वगैरह चेंज की, या एडमिन ने जो है स्टूडेंट को अलर्ट देना है कि आपकी ये ड्यू डेट है, तो आप अपना चालान फॉर्म जो है डाउनलोड कर लें। तो यहाँ पर हम लिखेंगे योर ड्यू डेट इज कुछ भी, फिलहाल मैंने यहाँ से ऐसे लिख दिया, और इसे आप तमाम स्टूडेंट को सेंड करना चाहता है, तो यहाँ से वो करेगा नेक्स्ट, और यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी लिस्ट आ रही है। तो यहाँ से देखिए वो उसको जो है सिलेक्टिव को भी इस तरह से सिलेक्ट करके सेंड कर सकता है, और यहाँ से सेंड कर देगा, अदरवाइज वो यहाँ से जो है सेंड टू ऑल भी कर सकता है। तो इस टाइम जो है मैं जो एप्लीकेशन लॉगिन है उस पर ही सेंड करती हूँ ताकि आपको नजर आ जाए, शो हो जाए। तो इस तरह से जो है हमने सेंड कर दी है। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगी, क्योंकि मैंने जो है वो स्टूडेंट ऐप से यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है। तो इस तरह से जो है आप नोटिफिकेशन को सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलते हैं मैप की तरफ। तो यहाँ पर जितनी भी बसेस हैं कॉलेज में उनका जो है उनके जो है बस नंबर आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप ओपन करेंगे और इजीली जो है उसका स्टूडेंट जो है किसी भी बस की लोकेशन को है देख सकता है। तो ये भी जो है अपडेट तो नहीं हो रही, क्योंकि ड्राइवर की जो ऐप हमने वहां पर लोकेशन जो है ओपन नहीं की, तो इसकी वजह से, ठीक है। तो यहाँ से वो मैं अभी आपको करके दिखाऊंगी। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आ जाता है इवेंट्स। तो कॉलेज में जो भी इवेंट्स हैं एडमिन जो है उनको अपडेट कर सकता है। तो यहाँ से वो पिक्चर सिलेक्ट कर सकता है, उसके बाद इसका टाइटल, उसके बाद इवेंट की डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं हम तो यहाँ पर जो है इसका कोई भी टाइटल लिख सकते हैं। मैं फिलहाल तो यहाँ पर जो है सारे इवेंट्स जो है एडमिन व्यू कर सकता है, ठीक है, अपडेट कर सकता है, डिलीट कर सकता है। यहाँ पे आप अगर डिस्क्रिप्शन को अपडेट करना चाहते हैं तो इस पर लॉन्ग क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं, टाइटल अपडेट कर सकते हैं यहाँ से, उसके बाद आप इवेंट को डिलीट कर सकते हैं। इस तरह से आप इवेंट को डिलीट कर सकते हैं, ये देखिए।
तो उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर आते हैं बस स्टॉप्स। तो यहाँ पे जितने भी बस स्टॉप्स हैं आप एडमिन यहाँ से ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकता है, उनको अपडेट कर सकता है, इस तरह से उनको डिलीट कर सकता है, ऐड कर लेगा। तो जैसे ही कोई न्यू स्टॉप आता है तो एडमिन यहाँ से इसको ऐड कर लेगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जो है आपके पास ड्राइवर्स आ जाते हैं, ठीक है। तो ड्राइवर्स जितने भी बस के ड्राइवर्स हैं यहाँ पर ये देखिए हम उनको यहाँ से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप ड्राइवर्स को डिलीट कर सकते हैं, उनको एडिट अपडेट भी कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। उसके बाद आप जो ड्राइवर को जो है असाइन और डीअसाइन भी कर सकते हैं, मतलब कि आप जो है ड्राइवर को बस जो है असाइन और डीअसाइन भी कर सकते हैं। तो यहाँ से ही आप जो है एडमिन ड्राइवर को बस असाइन करेगा। जब असाइन के बटन पर क्लिक करेगा तो जितनी भी बसेस उस टाइम आपके पास होंगी जो कि किसी और ड्राइवर के यूज में नहीं है वो यहाँ पर सिर्फ शो हमने करवाई है तो यहाँ पर शो होंगी। तो इस तरह से मैं जो है इसको एलोकेट कर देती हूँ ये बस। उसके बाद अगर आप इसको चाहते हैं कि बस को डीअसाइन कर दें, ये बस आप इसको ना दें, तो आप यहाँ से इसको डीअसाइन भी कर सकते हैं इस तरह से। तो ये जो है पूरा ड्राइवर्स को कौन सी बस मिलनी है कौन सी नहीं मिलनी सारा जो है एडमिन खुद मैनेज कर रहा है और इस ऐप के जरिए ही मैनेज करेगा। तो ये था हमारा सारा एडमिन का काम। उसके बाद यहाँ पर जो है अलर्ट्स हैं, बस के अलर्ट्स हैं। ड्राइवर जैसे ही बस को चलाना स्टार्ट करेगा, ड्राइव स्टार्ट करेगा, तो यहाँ पर एडमिन को उसकी नोटिफिकेशन आएगी कि ड्राइवर ने इस टाइम स्टार्ट किया। जैसे ही उसको एंड करेगा तभी उसकी नोटिफिकेशन आएगी। तो ये जो है इस तरह से कुछ काम है। यहाँ पर आप इसको डिलीट कर सकते हैं, एक एक को भी डिलीट कर सकते हैं और उसके बाद आप सबको डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ से आप करेंगे तो ये सब डिलीट हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर जो स्टूडेंट कंप्लेंट कर रहे थे यहाँ से जो है एडमिन उनको व्यू कर सकता है और उनको जो है डिलीट कर सकता है। तो ये जो है दो ऑप्शंस यहाँ पर है और कुछ इस तरह का जो है उनका लेआउट हमने मैंने क्रिएट किया है और यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं और सबको डिलीट भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में आपके पास आ जाता है कॉन्टेक्ट, जो कि स्टूडेंट के आपने ऐप में देखे हैं कि वो जो कॉन्टेक्ट आपको शो हो रहे हैं वो यहाँ से जो है अपडेट हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये फिलहाल वहां से हमने रीड करवाया डेटाबेस से, अदरवाइज आप इनको चेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर तो इस तरह से ये अपडेट हो चुका है। तो नेक्स्ट स्टेप में जो है आपके पास फ्यूल की डिटेल्स है जो कि बस की तरफ से ही आ रही हैं। तो यहाँ पर जो है फ्यूल की और मेंटेनेंस की जो एडमिन जो ड्राइवर है वो अपडेट्स देगा, वो यहाँ पर स्टूडेंट एडमिन जो है उनको देख सकता है, रीड कर सकता है। उसके बाद एडमिन अपना पासवर्ड चेंज कर सकता है और उसके बाद लॉग आउट भी कर सकता है। तो ये था जो है सारा स्नैलियो एडमिन ऐप का। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं आपको दिखाऊंगी ड्राइवर की एप्लीकेशन। तो लेट्स स्टार्ट। तो ये है ड्राइवर की एप्लीकेशन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ड्राइवर की जो एप्लीकेशन है वहां पर जो है जितनी भी बसेस हैं यहाँ पर सारी जो है शो हो रही हैं। ड्राइवर अपना नाम देखेगा, ठीक है, और अपनी ईमेल देखेगा कि हाँ ये जो है बस मुझे एलोकेट है, तो वो उसी बस को जो है सिर्फ लॉगिन कर सकता है, ठीक है। तो जो कि बस अभी किसी को असाइन नहीं है वहां पर लिखा आ रहा है नॉट असाइन, नॉट असाइन, ठीक है। तो यहाँ से जब इस पर लॉन्ग क्लिक करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पर लॉन्ग क्लिक करती हूँ तो ये देखिए वो कह रहा है कि अपना CNIC दे। तो ये जो है ड्राइवर अपना CNIC देगा तभी लॉगिन कर सकता है। तो ये देखिए मैंने जो है CNIC यहाँ पर लिख दिया है तो यहाँ से जो है लॉगिन हो जाएगा।
तो जैसे ही लॉगिन होगा तो कुछ इस तरह का जो है ड्राइवर की एप्लीकेशन में सिनेरियो है। अब यहाँ पर है क्या कि ड्राइवर जैसे ही बस मतलब स्टार्ट करेगा कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से, जैसे ही स्टार्ट करेगा तो यहाँ पर ये पहले सबसे पहले जो है यहाँ पर ये बटन जो है क्लिक करेगा। जैसे ही इस बटन पर क्लिक करेगा तो ये देखें एडमिन को और एज वेल एज स्टूडेंट दोनों को ही एक अलर्ट जाएगा कि ये जो बस नंबर है ये ड्राइविंग स्टार्ट करने लगी है। और यहाँ पर 10 सेकंड्स का जो है टाइमर है, 10 सेकंड्स तक इसके जो बटन है ये भी ब्लॉक रहेंगे। तो जैसे ही टाइम पूरा होगा, वैसे तो ये 3 सेकंड्स का लगाना है लेकिन फिलहाल टेस्टिंग के लिए मैंने 10 सेकंड्स का ही लगाया है, तो जैसे ही टाइम खत्म होगा तो यहाँ से वो स्टार्ट का बटन क्लिक करेगा। जैसे ही स्टार्ट का बटन क्लिक करेगा तो सबसे पहले वो उसके उसे डिवाइस की लोकेशन की परमिशन लेगा, ठीक है। तो ये लोकेशन उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप पे जब हम क्लिक करेंगे तो उसको बोलेगा कि जाके अपना जो है ये लोकेशन इसको अनेबल कर दे, तो इसको मैंने साथ ही अनेबल कर दिया है। और अब जो है ये लोकेशन अपडेट करना स्टार्ट कर देगा, तो ये हर सेकंड के बाद जो है अपनी लोकेशन को अपडेट करेगा। ये देखिए तो अभी आपको देखिए मैम, जैसे मैं मूव करती हूँ तो जैसे उसको नई लोकेशन मिलती है तो यहाँ पर ये इस तरह से इसको अपडेट कर देता है। तो अब जो है अगर हम इसको स्टॉप करेंगे तब भी जहां से स्टॉप पर भी एडमिन को एक अलर्ट जाएगा, और ये देखिए यहाँ से इस तरह से एडमिन को एक अलर्ट जाएगा। अगर मैं इसको ओपन करती हूँ एडमिन की ऐप खुल ओपन हो जाएगी और इस तरह से यहाँ पर लिखा आएगा कि इसने इस टाइम पर जो है स्टार्ट किया और इस टाइम पर इसने एंड की है, तो थैंक्स इस तरह से। और यहाँ से जो है ये देखिए ड्राइवर जो है यहाँ से ईमेल भी एडमिन को सेंड करेगा। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो है मैंने जो एडमिन की ईमेल है वो यहाँ पर लिखी हुई है, यहाँ पर मैसेज ऑटोमेटिक आ रहा है जो वहां से ही सेंड किया है मैंने। बस यहाँ से ड्राइवर ने यह करना है, बस इस बटन पर क्लिक करके ईमेल को सेंड कर देना है, सेंड हो चुकी है। तो दिस इज ये कुछ इस तरह का ड्राइवर की ऐप का सिनेरियो है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ड्राइवर की हेल्प के लिए मैंने सब कुछ उसको उर्दू में ट्रांसलेट करके बताया कि ये फ्लां बटन इसलिए है, इसलिए इसको इस तरह से यूज करना है, इसकी सारी वर्किंग बताई है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जो है प्रोफाइल है ड्राइवर की, ड्राइवर अपनी प्रोफाइल को व्यू कर सकता है, उसमें इसका सारा ये नाम और ये देखिए इस तरह से इसकी प्रोफाइल मैंने जो है बनाई है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जो है फ्यूल की डिटेल्स है, तो ये देखिए कुछ इस तरह से फ्यूल की डिटेल्स है, इसमें ग्राफिकली थोड़ा सा है। तो यहाँ पर जो है एस्टिमेट प्राइसेस है, वीकली बस के फ्यूल में जितनी भी प्राइस लगी है यहाँ से जो इसके करीब करीब है, मतलब एस्टिमेट प्राइसेस ही है। तो जिस पर भी ये ड्राइवर क्लिक करेगा तो वहां पर लिखा आ जाएगा कि हैदर असलम ने स्पेंड किया है इतने ऑन फ्यूल पे, और बस नंबर भी उसका आ जाएगा। जैसे सेंड करेगा ये जो है एडमिन को सेंड हो जाएगी। इसी तरह मेंटेनेंस में भी जो है ये सारे आ रहे हैं, ये स्टार्ट से एंड तक। तो यहाँ पर जो भी एस्टिमेट होगा वो उसका सेलेक्ट करेगा और सारा मैसेज ऑटोमेटिक आ रहा है, बस इसने सेंड कर देना है। तो ये थी हम जो है ड्राइवर की एप्लीकेशन, और यहाँ पर जो है ये सारी वर्किंग जो है मैंने आपको शो करवा दी है। तो इस तरह से जो है इसका कुछ था, ये हर टाइम जो है इसके कलर रेंडम है, कुछ भी आते रहे जाते हैं, और उसके बाद जो है ड्राइवर यहाँ से लॉग आउट कर सकता है। दिस इज द फ्रंट पेज सप्लाई स्क्रीन, आप इसको कह सकते हैं। तो जी हाँ, ये था मेरा फाइनल ये प्रोजेक्ट जिस पर मैंने बहुत मेहनत की है। और आपको किसी भी टाइप की जो है गाइडेंस अगर चाहिए हो तो आप जो है इजीली मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा प्रोजेक्ट पसंद आया तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।